आप भी खांसी से बहुत ज़्यादा परेशान हैं, सिरप पीने के बाद भी आपको आराम नहीं हो पा रहा है, तो देसी नुस्खे में हम आपको बताएंगे कैसे आप इसको तुरंत ही आराम ला सकते हैं। इसके लिए आपको थोड़ा सा अदरक और 3-4 काले मिर्च को मिलाकर एक काढ़ा बनाकर पीना है। इससे खांसी में तुरंत आराम मिलता है। आप चाहें तो इसको चाय की जगह पर भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके प्रयोग से आपको बहुत ज़्यादा जल्द ही आराम मिल जाएगा। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और ऐसे ही कमेंट में हमें अपने सवाल लिखते रहें। धन्यवाद।